जंगल में गोलू नाम का एक नटखट बंदर रहता था। उसे इंसान का गिरा हुआ एक चमकीला मोबाइल मिल गया। गोलू दिन भर उसी में गेम खेलता और केले खाना भी भूल जाता। धीरे धीरे गोलू कमजोर हो गया। उसे पेड़ पर कूदने में भी मुश्किल होने लगी। उसके दोस्त भालू और हाथी उसे समझाते, गोलू, यह डब्बा सिर्फ एक खिलौना है। एक दिन गोलू ने मोबाइल फेंक दिया और फिर से पेड़ों पर झूलना शुरू कर दिया। उसे ताजी हवा, मीठे फल और दोस्तों का साथ मोबाइल से कहीं ज्यादा मजेदार लगा। गोलू समझ गया कि आजादी ही सबसे बड़ा मजा है, न कि वह छोटा सा डिब्बा।